And suddenly there was Helen, and she was doing Piya Tu Ab Tu Aaja, and my eyes fell out. And then suddenly, two reels later, there was Aruna Irani doing Chalti Jawani. Two reels later, Asha Parekh with a lampshade on her head said, Kaisi Phasi. And I went home wondering what had hit me. It was 91, I was a child. And I was in love with all these three ladies. It was only 2 weeks later when we went to the Liberty Cinema for the premiere of a film called Aagale Lagja, where Sharmila Tagore in orange harem pants did Vada Karo Nahi Chhodogi, and I said, she's copying Helen, yeah. And then a week later there was Rampur Ka Lakshman and there was Padma Khanna doing, and then I had to connect the dots and I said, it's all the same person doing the music. And though I thought I was in love with Helen and Padma Khanna and Sharmila Tagore and Asha Parekh, actually I fell in love with R.D. Burman. And the moment I saw R.D. Burman on the poster, I used to go and see the film. All of them. I didn't like Gulzar so much, he didn't allow him to use the drums. I said, what is he doing here? Why aren't we doing things that we can do? But there were gems. I went to see, my father finally said, boss, you go and see movies here. We see one a month. This business of seeing one film every week, we can't do. So I went by myself and sat in the stalls at Roxy Cinema and I saw R.D. Burman's, the only film with Devanand and Sharmila Tagore. It was called Ye Gulistan Humara. And there was wonderful music and nobody's heard of the film. And I still listen to it even today. I'm lucky that I got that legacy. I'm lucky that, well, I'm very unlucky that I didn't work with Panchamda, but I think the musical legacy that I got in 1971, 72 onwards kept me instead, whether it was Patthar Ke Phool, whether it was Raju Ban Gaya Gentleman, whether it was Dil Vil Pyar Vyar, which was a tribute to R.D. Burman, whether it was even my English film, Everybody Says I'm Fine, where I went all the way to San Francisco and blackmailed Carlos Santana to play the lead guitar in the title song without charging me money for it. I think I was truly blessed. And I think all of us are truly blessed. I think it is a pity that I can't remember any of the songs from any of the films this year or last year. But I can remember every song in every single R.D. Burman movie. And that's 5,000 plus songs. So you can imagine how amazing this man must have been. Thank you, R.D. Burman, and thank you, Brahmanand, for everything that you're doing. This is not our legacy. This is something that 50 years later our grandchildren will be hearing. And that is truly what makes a legacy endure. Thank you. To Panchamda was as a listener, as a child. And the one thing that really struck me most, song after song after song, was the catch he had. I mean, he could make a melody groove and he could make the groove melodic. And he had a way of combining both of these elements in a way and marry them with each other in the most perfect way. So when you're listening to a song, if you listen minutely, there are many, many different things that are happening in the song. But if you sit and study that, it gets into very complex forms and very complicated stuff. But as a piece of music, as a song, it just breezes through you. And the second thing that struck me was that when you hear a Panchamda song, you hear the environment. Every time, this was like when I was a kid, 71, 72, 73. Every time I heard a song, there used to be Vivid Bharati back then. And we used to hear the song and I used to kind of imagine, oh, there must be this happening, there must be a hero and a heroine and they must be dancing in the mountains, or it must be very cold.
you know, you have a certain visualization when you hear a piece of music. And every time I would, like, if I happened to see the film, it was exactly the way I had, almost, 19-20 ka farak hota tha, but exactly, very close to how I had visualized it. So he had a way of bringing in the environment somehow, like, you know, work the music around it in such a way that it was not just a piece of song or just a piece of music. There was a lot more going on there, which made you feel the song in a way where it must be set. There was only one place where I think I kind of made a mistake there. There was one song which I loved, and I thought the guy singing that must be somebody who's sitting outside a dargah and singing the song, and the hero must be like on the road, like heartbroken and like walking all over the place. But many years later, when I actually saw the visuals of that particular song, it just turned out to be, excuse my memory, but yeah, there was this song, it turned out to be a song where a guy is singing on the stage, and there's no heroine, but there's Amitabh Bachchan in the movie, and it's from a movie called Benam, and the song is called Yara O Yara. And you know, unraveling his genius with the help of quotes from everyone, and he had taken my inputs in the documentary as well. I consider myself blessed because iske liye unka bahut ye tha. I remember during the last 93 May, about 15 days before he passed away, he dropped me in his car, and in those days I didn't have a car, so you know, he used to मेरे साथ मजाक करते थे वो, एंड हिज फेवरेट वॉज गिविंग गालीज, यू नो, मतलब ऑल काइंड ऑफ. तो हीज टू से, व्हेन आई केयर फॉर यू, व्हेन यू आर माई पर्सन, आई गिव यू गालीज. तो इफ आई वुड नेवर गो फॉर अ रिकॉर्डिंग और आई वुड नॉट मीट हिम ऑन अ स्पेसिफिक डेज, यू नो, उसका कैसा था, ही वुड गिव मी गालीज. सपोज सम एक्ट्रेस और सम हीरोइन सम सिंगर इज सिटिंग देयर, ही वुड गिव मी गालीज, वट एवर, यू नो, आई होप यू अंडरस्टैंड. बोलता था बाद में डबिंग करूंगा. ही वुड डू लिप मूवमेंट, मुझे गाली देता था, एंड बोले देन ही वुड से बाद में डबिंग करूंगा. अच्छा, देन आई आस्क्ड हिम हिज कार नंबर. पंचम दास कार नंबर वॉज BMC 1139. वो जमाने में 80s में BMC वुड मीन बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन. तो आई सेड, दादा ये क्या आपको खास नंबर रजिस्ट्रेशन दिया है बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन? पागल है क्या तू? अगेन ही गेमिंग गालीज. इन माय केस इट मींस बेस्ट म्यूजिक कंपोजर. एंड सी द प्रोफेसी केम ट्रू. दिस वाज इन डिसेंबर 1993-94 में, इन ड्यूरिंग द ईयर लव स्टोरी 1942 रिलीज्ड, एंड ही गॉट द बेस्ट म्यूजिक कंपोजर अवार्ड, यू नो, इन फिल्म फेयर एंड व्हाटएवर, एंड देन देयर वाज अ अवार्ड नेम्ड आफ्टर हिम. सो दादा पंचमदा का ये था कि ही वॉज वेरी, यू नो, मतलब क्या कहते हैं, ही वॉज नॉट कंसर्न अबाउट गेटिंग पब्लिसिटी, बींग रिटन अबाउट. यार मेरा म्यूजिक लोग फैन सुन रहे, ही वुड ऑलवेज टेल मी माई फैंस आर माई बिगेस्ट रिवॉर्ड्स, नॉट अवार्ड्स, फैंस आर इज वॉट मैटर्स टू मी. देन आई यूज्ड टू आस्क हिम कि दादा, यू नो, एक सेंसिटिव क्वेश्चन आपसे पूछना है, you don't have children, what is the future about your music? You know, he told me very casually, I am married to music, mere jitne bhi chartbuster gaane hai, they are my children, they will carry my legacy forward, and now Brahmanand Singh is carrying the legacy forward. Acha, before I close, I just want to say one thing. Throughout his career, Pancham Da never got a national award. You know, he was in his own language, he would say, hamesha jury mujhe bypass karti hai, because he had undergone a bypass operation. Jury mujhe bypass karti hai. So it is a divine blessing from Pancham Da. I remember telling Brahma when he called me to tell me the good news, ki Chaitanya, I have got two national awards from my documentary. I told him, Brahma, all I can say is Pancham Da has blessed you from above.
यू नो लाइक यू आर कैरिंग हिज लेगेसी फॉरवर्ड, जो उनके पूरे करियर में उनको ही कुंट गेट द नेशनल अवार्ड, आज आपको यू नो डबल बोनांजा, दो नेशनल अवार्ड मिल गए. सो आई थिंक ब्रह्मा हैज डन अ फैबुलस जॉब ऑफ कैरिंग द लेगेसी फॉरवर्ड, एंड आई विश हिम ऑल द वेरी बेस्ट फॉर हिज वेब सीरीज द लेगेसी ऑफ पंचम. एंड यू नो इन 2039 इट विल बी द सेंटिनरी ईयर ऑफ पंचम धाम, एंड Brahmanand's whatever tributes that he has done or whatever till today, you know, Panchamda was very fond of echoes. He would tell me that hamesha aapka kaam resonate hote rehna chahiye. If you see 80% of his songs, tarat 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 tarat, everywhere you have echoes of instrumental ya vocal. So Brahmanand has done the resonating part, you know, whatever work that he has done, it will keep on echoing for centuries on end. All the best, Brahma. And from the everyday conversation. Ek minute niklna bhai thoda ye bhai, are bar bar thodi aao bar bar. साथ में रखने से बाइट होगी ना, हाँ. ऐसे रखो तो मुझे दे देना. तो उसमें ये रिदम, अगर रिदम नहीं हो और ट्यून हो तो क्या होगा? है वही, बस वो रिदम में अभी उन्होंने नोट्स डाल दिए. ऑब्जर्वेशन ऑफ द डायरेक्टर, एक्सपीरियंस, बेनिफिट फ्रॉम व्हाटएवर, आई हैव नो आईडिया रियली, बट आई एम डूइंग व्हाट आई फील. फर्स्ट फिल्म पंचम मेक्स दैट. So what was it? What propelled you? Probably I spent three and a half years to make that film, and it was a very expensive way of buying a ticket for a film that I wanted to see. That's what I thank you very much for. I am not too clued into how much of effort Brahmanand has made in this, but I have heard so much about your documentaries. I haven't seen them. And people from my fraternity always talk about it. कि मतलब जैसे इंतहाई कोई बहुत ही मन से बनाई हुई कोई चीज़ है, और इस शाहकार को मैंने देखा नहीं अभी तक. आई एम रियली सॉरी फॉर दैट, पर इसलिए मैंने कुछ कहा नहीं पहले, क्योंकि जब कुछ पता ही ना, ब्लेस यू, पता ही ना हो तो फिर इंसान उसके बारे में ज़्यादा बोलता हुआ ठीक नहीं रहता लगता. पंचमदा के बारे में मैं अभी इतने सब ने कह दिया, इतनी अच्छी बातें. आई जस्ट आई एम लकी दैट आई मेट हिम. I was about to get a chance to sing for them, और पर किस्मत की बात होती है, मेरी किस्मत में नहीं था उनके साथ में काम कर पाना, क्योंकि मैं इस समय दिल्ली में चला गया था कुछ 3-4 महीने के लिए, पैसे कमाने के लिए, पैसे ख़त्म हो गए थे यहाँ पे. एंड देन आई केम बैक, तो संपत जी याद है, मधुर धनी स्टूडियो के संपत जी, मधुर धनी रहते, सो ही कॉल मी अप एंड सर, तेरी किस्मत ख़राब है, तेरे को पंचमदा ढूंढ रहे थे. फिर मुझे मालूम पड़ा कि 1942 लव स्टोरी के लिए ढूंढ रहे थे, और मैंने वो रिकॉर्डिंग मेरे आँखों के सामने होती हुई देखी है. पंचमदा ने कुमार शानू जी को एक दिन पहले वापस भेज दिया था, क्योंकि वो दाढ़ी बड़ी बनी थी उसकी वजह से. तो हम बड़ी उम्मीद में थे कि शायद आए ना कुमार शानू जी, बिल्कुल पर आ गए. मेरे सामने गाना उन्होंने याद किया, वहीं पर मैंने पहली बार जावेद अख्तर जी को देखा, और मुझे याद है कि मेरे सामने उन गाना सिखा रहे थे. एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा, कभी डिटेल में बात बताऊँगा. एनीवे, दिस इज ग्रेट. आई ऑलवेज फील देयर इज अ वेरी नाइस वर्ड in philosophy called teleology. Teleology means हर चीज़ का, हर इंसान का अल्टीमेट पर्पस. आपकी teleology ये थी, तो इसलिए this was your teleology. All the best and keep it up. Thank you very much, and I think it's so wonderful to hear that term and term appropriated here. Ready?
अच्छा, ब्रह्मानंद जी ने इतनी अच्छी अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज बनाई हैं पंचम दा पे और जगजीत सिंह जी पे, आप वेब सीरीज जो कर रहे हैं इसके बारे में मुझे भी बताइए, मुझे भी पता है। सो वेब सीरीज़ का आइडिया ये है कि इतनी सारी चीज़ें पंचम दा के बारे में निकल निकल के सामने आते रहती हैं, जब हम उनके गानों को बार बार सुनते हैं, देखते हैं, 10 लोगों से बातें होती है, कि एक एक प्लेटफॉर्म कुछ मुझे लगा कि ऐसा होना चाहिए जहाँ पे आप जाओ और पंचम दा के बारे में आप बरसों आप बस घुसते रह सकते हो उनके म्यूजिक के अंदर। तो आप लोगों से बातचीत करेंगे, मतलब कैसे? मैं लोगों से बातचीत करूँगा और कुछ नए ड्रामेटिक मोमेंट्स भी मैं निकालूँगा, जैसे अब उनके जो डॉक्टर थे लंदन बेस्ड, उसमें मैं हार्ट का जो किया था, तो उन्होंने उनको जाकर के एक अपने सीडीज दिए, वो कैसेट से सीडी वाला पीरियड था। अच्छा, सो ही जस्ट सो ही केम बैक नेक्स्ट डे, गिव हिम द सीडीज एंड सेड कि पंचम दा सॉरी मैं ओल्ड स्कूल अभी भी हूँ, मैं कैसेट से ग्रेजुएट नहीं किया हूँ, अगर कुछ कैसेट्स हो तो दे देना आप। उन्होंने बोला अच्छा अच्छा ठीक है कोई बात नहीं। अगले दिन ही वेंट टू हिज प्लेस फॉर अ ड्रिंक and he went with a cassette player, oh, with a CD player. CD player. Yes. Oh. Those CDs he gave back. So these are moments which give you, you know, an insight into the person. Yeah, that he was not a person who would go and give him a cassette. You'd go and give him CDs. So that's, and I think you, I, and 20 other people around, we are just perpetrators of his legacy, you know. You're the one who's done the best. हाय, हाउ आर यू? परसों का जन्मदिन है। हाँ जी। आप कोई विशेष बात उनकी मैं लकी भी हूँ कि मैं उनसे मिल पाया था, लकी भी हूँ कि मेरे हाथ से आता हुआ काम चला गया, मुझे मौका मिलने वाला था क्योंकि मैं उस समय दिल्ली चला गया था और 3 महीने के लिए मैं रहा वहाँ पे। उस समय संपत जी मधुधुनी के रिकॉर्डिंग से थे, उन्होंने मेरा गाना सुनाया था इनको, तो उन्होंने कहा अरे पंचम दा को तेरा गाना याद हो गया। तो जब मैं उनसे फर्स्ट टाइम मिला तो उन्होंने बोला अरे वही है क्या, दीवाना हो गया ये दिल पहली बार, मेरे गाना आके बता रहे मुझे। तो मैं इतना लकी हूँ कि उनको मेरा गाना याद था, बट जब वो मुझे ढूंढ रहे थे तो मैं उनको नहीं मिल पाया, तो वो एक पर कोई बात नहीं, सबकी हर चीज़ में हम प्लस पॉइंट्स देखते हैं, द म्यूज़िक स्टेज, द लेगेसी स्टेज, द कैरेक्टर स्टेज, इनके सारे उनके साथ में काम करने वाले बहुत सारे लोग मेरे आज बहुत नज़दीकी दोस्त हैं, राजू सिंह उनमें से सबसे ऊपर है और वो मुझे उनके बारे में बातें बताते रहते हैं, सो आई एम कनेक्टेड टू हिम नेवरदलेस। एक सवाल है मेरा आपसे, क्योंकि आप खुद एक सिंगर हैं, आपके ढेरों सारे गाने हिट हुए, जैसा कि हमने एवी में भी देखा पंचम दा इस तरह के सिंगर थे कि जो एक्टर जिस तरह का होता था उसकी टोन पे वो गाने कंपोज करते थे, जैसा कि राजेश खन्ना जी की बात से हमने दिखाया गया। Yeah. क्या प्रेजेंट टाइम में इस तरह की चीज़ें नहीं हो सकती, और अगर होंगी तो क्या वो हिट होगी, माना कि समय की डिमांड है, तो आप अगर बता सकते। नहीं, पहले के खास बात ये थी जो मैं और भी शांतनु मोहत्रा भी बात कर रहे थे कि उस समय सिटिंग्स में एक्टर्स या बाकी लोग जाते थे उंगली करने के लिए नहीं, समझे, एडवाइस देने के लिए नहीं, संगीत सिखाने के लिए नहीं जाते थे, संगीत सीखने के लिए, उस माहौल का मज़ा लेने के लिए, अपने इनपुट्स लेने के लिए जाते थे। अभी हर किसी को म्यूज़िक में से है, म्यूज़िक आता हो या नहीं आता हो, आई थिंक दैट्स गुड यू नो, बट आई थिंक यू नो दिस इज़ नॉट फाइन एंड इट्स लिटिल लो, तो अभी ऐसा मामला है, इसलिए आप कभी भी उस ज़माने में अगर आर डी बर्मन की आप जगह पे जाएंगे तो वहाँ पर उनके बराबरी के लोग उनके बराबरी की बातें करेंगे, उनके जो लोग अज्ञानी हैं वो बैठकर ज्ञान नहीं देंगे वहाँ पे, इसलिए ये फ़र्क है। बिल्कुल आप डिसअपीयर हो गए हैं लोगों से, मतलब अरे नहीं मैं तो बहुत दिखता हूँ, क्या कर रहे हो, बहुत दिखता हूँ मैं, जिनको दिखना चाहिए उनको दिखता हूँ मैं। इंडियन आइडल में इस बार मिस करेंगे हम आपको। हाँ, मैं इतना मिस करता हूँ इसके, बट लेकिन हर बार ऐसा नहीं हो पाता, पॉसिबल होता है। एनीवे आज हम बात कुछ और कर रहे हैं। हाँ जी, अगर आपको बता सकते हैं मेरी कुछ वेब सीरीज नहीं, मैं शॉर्ट फिल्म में दिखी हूँ, शॉर्ट फिल्म करेंगे बाद आप बताओ। क्या कहना चाहेंगे आज आरडी बर्मन के बारे में जो वेब सीरीज बनने जा रही है? एक तो ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है पूरे वर्ल्ड के लिए, और ब्रह्मानंद को बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूँगी। ही इज़ गिविंग अ गिफ्ट टू एवरीबडी हु इज़ अ ट्रू म्यूजिक लवर, अनरावलिंग द लाइफ ऑफ अ जीनियस म्यूजिशियन, अ म्यूजिशियन एक्स्ट्रॉर्डिनेयर, अ पर्सन एक्स्ट्रॉर्डिनेयर, अ लेजेंड, अ मिस्ट्री, जिनका म्यूजिक आज तक बच्चा बच्चा गुनगुनाता है। जब भी मैं अपने शोज़ करती हूँ, आई स्टार्ट माई शोज विद सर्टन सेट ऑफ सॉन्ग्स, बट जब आर डी बर्मन का सेट आता है लोग दीवाने हो जाते हैं। आई कैन सी द फॉरवर एंड मैडनेस, पीपल जस्ट गो क्रेजी डांसिंग एंड यू नो दे लेट इट ऑल आउट। सो आर डी बर्मन मैजिक इज इट्स इटर्नल जी। आई नो, आई सो विश, क्योंकि ना मैं शहर में रहती थी तो मतलब मेरा एक चांस भी बहुत कम था,
and I started my career like in 98 in fact, but of course I have grown up listening to his music and I still love and crazy about his music, and I so wish but there is obviously with all us musicians there is a soul connect with his music, it will always be there. Aap bataiye kaun sa. ओके सो जब मेरा गिटार होता है तो मैं ये गाती हूँ. दुनिया ने हमको दिया क्या, दुनिया से हमने लिया क्या, हम सब की परवाह करे क्यों, सबने हमारा किया क्या, दम मारो दम. With this song, I just feel like a rock star. I mean, he's created such rocking songs. Really. अब बस ये पहला कदम है और ये कदम 10 साल जो पंचमन मिक्स हम दिखाते आए हैं, देखते आए हैं हज़ारों लोगों के साथ, उसका एक नतीजा है कि ये और आगे बढ़ना चाहिए, हर किसी के पास आना चाहिए, जिस तरह की बातें हम सोचते हैं, करते हैं, समझते हैं. बिकॉज़ पंचमदा एक बहुत वास्ट सब्जेक्ट हो जाते हैं अपने आप में, वो एक यूनिवर्सिटी हो जाते हैं, तो उनमें हम क्या कितना हम डूब करके कितना कुछ पा सकते हैं, वो मोती चुनने का समय है. तो यार बननी चाहिए इन सब के ऊपर. और पंचम दा तो मेरे दिल ये तो 10 साल मैंने बताया कि फिल्म को बने हुए हो गए, और ये 10 साल के बाद एक नया सीरीज़ हमने सोचा है कि छोटे छोटे सीरीज़, अभी चूँकि लोगों का अटेंशन स्पैन कम है, वेब का ज़माना है, तो हम ऐसे प्लेटफॉर्म पे हम डालते हैं जिससे कि सब लोग उसका फ़ायदा उठा सकें. उसमें क्या क्या देखने को मिलेगा? उसमें आपको पंचम दा के बारे में जो उनका लेगेसी है, लेगेसी मतलब उनका जो एक्सटेंशन हो रहा है, जो बाहर के लोग जैसे आपने अभी देखा हैनिकेन बियर, ये सबको पता नहीं है, आपने देखा आईफोन एक्स, वो सबको पता नहीं है, या किस तरह से वो कंपोजिशन अपना बनाते थे, किस तरह से उसको एक ढालते थे मेलोडी में, किस तरह का उनका मेलोडी रिदम ये एक दूसरे से मिला जुला होता था, जुड़ा हुआ होता था, कितने सारे एक्सपेरिमेंट्स करते थे, कैसे करते थे, क्यों करते थे, कहाँ से आता था वो चीज़, तो ये सारी चीज़ें हम ऐसे बातें करेंगे जैसे हम और आप बैठ करके बातें कर रहे हैं, और फिर हम देखेंगे उसको म्यूज़िकली. और ये हमको सिर्फ म्यूज़िक ही नहीं, ये हमको जीवन दर्शाता है. कितने सिंगर इसमें जुड़े हैं, कितने लोग जुड़े हैं आपके साथ? इसमें बहुत सारे लोग जुड़े हैं, कम से कम तो 25-30 बड़े लोग जुड़े हुए हैं, और धीरे धीरे आप सबको आप देखते जाएंगे. ये एक इनिशिएटिव है और ये आगे बढ़ता जाएगा. कार्य कोई भी काम मुश्किल होता है, कोई भी काम आसान होता है, करने जाओ. जावेद अख्तर साहब का एक लाइन है, मंजिल उठाओ, कदम उठाओ तो मंजिल रास्ता बन जाती है. तो कोई भी काम करने में मुश्किलें तो आती ही है, मगर आप हिम्मत हार देते हो या कंटिन्यू करते हो, उसी पे सारा निर्भर करता है. तो मुश्किल है, मगर ऐसा भी कोई मुश्किल नहीं है, सब करते हैं. जो जी में आए, जो दिल में आए, वो करना चाहिए. कैसे होगा, क्या होगा, ये सब बाद की बातें हैं. क्या कहना चाहेंगे पंचम दा के बारे में, जो आज नॉन फॉर सब सिंगर पहुंचे हैं, क्या कहना चाहेंगे? पंचम दा के बारे में कोई क्या कहे, हम पंचम दा को बचपन से लेके सुन रहे हैं, हमने पंचम दा की हर पिक्चर देखी है. पंचम दा के फैन उस वक्त भी थे 70s में, आज भी हैं. पंचम दा का भी एक लेगेसी बन रहा है जो ब्रह्मानंद सिंह जी बना रहे हैं. आई थिंक इट इज़ हाई टाइम दैट समबडी डिड इट. आई थिंक पंचम दा का एक इन्फ्लुएंस था कि मेरी सारी पिक्चरें जो थीं, चाहे वो पत्थर के फूल हो, राजू बन गया जेंटलमैन हो, दिल दिल प्यार व्यार, विच वॉज अ रीमेक ऑफ ऑल पंचम दास म्यूजिक, एवरीबॉडी सेज आई एम फाइन, ऑल ऑफ देम हैव बीन म्यूजिकल हिट्स. आई एम ट्रूली ब्लेस्ड, जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे वी रियलाइज दैट आवर बुक्स, आवर फिल्म्स एंड आवर म्यूजिक आर आवर बेस्ट फ्रेंड. और उस लेवल पे अगर देखा जाए तो पंचम दा इज़ एवरीबॉडी इज़ बेस्ट फ्रेंड. थैंक यू.
थैंक यू। ऐसा गाना है जो आपके दिल के काफी करीब है या फिल्म जो बताना चाहिए पंचमदा की? मैं तीन फिल्में बताऊंगा जिनका एक एक गाना मैं डेली सुनता हूँ। राइट ऑन टॉप ऑफ द लिस्ट फ्रॉम 1 to 10 इज कारवां, 9 out of 9 सुपरहिट सॉन्ग्स, ऑल द सॉन्ग्स आई रिमेंबर आई लव। एट नंबर 2 इज यादों की बारात, मोस्ट आउटस्टैंडिंग म्यूजिक आई लव इट। एट नंबर 3 मेरे दोस्तों के साथ लड़ाई होती है, आ गले लग जा भी है, हरे रामा हरे कृष्ण भी है, महबूबा भी है, अमर प्रेम भी है, ख़त्म ही नहीं होता है चॉइस। बट इफ़ यू आस्क मी फ्रॉम ऑल दीज देन माई एब्सोल्यूट फेवरेट एट नंबर 3 सरप्राइजिंगली इज जे ओम प्रकाश एंड गुलजार्स आंधी। सो कारवां, यादों की बारात एंड आंधी। एट नंबर 4 इज आ गले लग जा। कौन सा? ना कोई दिल में समाया, ना कोई पहलू में आया, जाके भी पास रही तुम हो, जाने जा जाने मन। जानती हो? थैंक यू सर, वेलकम। सर आपको पंचमदा के बारे में क्या है? मुझे अच्छी बात है, अच्छी बात लगती है कि जो पहला फिल्म किया था पंचम अनमिक्स्ड, उसमें मैं था, मतलब रमानंद जी ने मुझे भी उसमें फीचर किया था, इंटरव्यू किया था। और अब इतने सालों के बाद ये जो आ रहा है वेब सीरीज़, मुझे लगता है कि बहुत से लोग पंचमदा के बारे में बात करेंगे, उनकी सोच क्या है, वो क्या करते थे, वो ऐसे छोटे छोटे चीज़ ये वेब सीरीज़ में मुझे लगता है बहुत ज़्यादा आएंगे जो पहले नहीं थे।